आपने अक्सर अपने पेट से गुड़गुड़ की आवाज आते सुना होगा। क्या आप जानते हैं कि यह आवाज आती क्यों है? इसे समझने के लिए आपको यह समझना होगा कि हम जो खाना खाते हैं वो खाने से लेकर फीसीज यानी कि मल बनने तक कैसे आगे बढ़ता है। हमारा एलिमेंट्री कनाल जिसके अंदर से खाना आगे बढ़ता है और जो एसोफेगस, स्टमक, इंटेस्टीन से मिलकर बना है, वो खाने को आगे बढ़ाने के लिए हमेशा फैलता और सिकुड़ते रहता है और वेव जैसा मोशन बनाता है। इस फैलने और सिकुड़ने को पेरिस्टल्सिस कहा जाता है। ये पेरिस्टल्सिस हमेशा होते रहता है। इसके कारण गुड़गुड़ की आवाज निकलती है। ये हमेशा होते रहता है, पर यह आवाज तब ज्यादा आती है जब पेट खाली होता है। क्लास 10th के लिए डाइजेस्टिव सिस्टम पे डिटेल्ड वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और पिंड कमेंट में रहा।